हेलो गाइस, आपका स्वागत है एक नए ब्लॉग में। आज हम इसको रिपेयर करेंगे। आप देख सकते हैं ये इसकी हालत देखो गाइस, ये देख सकते हैं आप। बैटरी चार्जिंग हो रही है जब तक। इसको देखते हैं क्या हो गया। इसको भी हो गया, इसको भी करना पड़ेगा रिपेयर। खुल गया, इसका ये नट बोल्ट खोलना पड़ेगा।